नमस्कार दोस्तों, लक्ष्य प्रकाश में आप सभी का फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपने भी इंस्टाग्राम रील्स को जो है डाउनलोड करा है और आपकी जो है रील्स गैलरी में सेव हो चुकी है लेकिन उस पर आवाज़ नहीं आ रही है या दोस्तों साउंड प्रॉब्लम आ रही है, तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक कर सकते हो, जिससे कि दोस्तों जब भी आप इंस्टाग्राम से कोई भी रील डाउनलोड करो तो विथ म्यूज़िक आपकी गैलरी में सेव होनी चाहिए। अगर आप भी जानना चाहते हो तो इस वीडियो को पूरा देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारी इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करके चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले गाइस आपको इंस्टाग्राम एप्लीकेशन में जाना है। इंस्टाग्राम में आने के बाद सिंपली आपको रील्स ऑप्शन पर क्लिक करना और गाइस आप जिसकी रील को डाउनलोड करना चाहते हो यहाँ से गाइस आपको उस रील को सिलेक्ट कर लेना है। तो फिलहाल गाइस मैं यहाँ पर किसी एक इंस्टाग्राम रील को सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो फिलहाल मैं यहाँ पर इस वाली रील को डाउनलोड करना चाहता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो नीचे की और आपको जो इस शेयर बटन पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर ऐड रील टू योर स्टोरी ऑप्शन पर क्लिक करना है। और जैसे आप इस ऑप्शन पर क्लिक करोगे इसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो स्टोरी में आपका जो है रील यहाँ पर ऐड हो जाएगा। यहाँ से आपको जो इस रील्स वीडियो को इस तरीके से इसकी साइज को आपको फुल कर देना है। और इसकी फुल साइज़ में करने के बाद यहाँ पर आपको इसे डाउनलोड करने के लिए सिंपली यहाँ पर आपको 3 डॉट ऑप्शन पर क्लिक करना है। और इस पर क्लिक करने के बाद सिंपली आपको सेव पर क्लिक करना है। और इस पर क्लिक करते ही आपका जो है ये रील वीडियो आपके गैलरी में म्यूज़िक के साथ जो है यहाँ पर सेव हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, विथ म्यूज़िक ये जो है रील्स वीडियो आपकी गैलरी में सेव हो जाएगी। तो इसके बाद यहाँ से आपको बैक आना है। और बैक आने के बाद गाइस मैं यहाँ पर गैलरी एप्लीकेशन को ओपन कर लेता हूँ। और यहाँ पर आप देख सकते हो गैलरी एप्लीकेशन में हमारी जो है रील सेव हो चुकी है। सो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारी जो है रील्स वीडियो यहाँ पर गैलरी में सेव हो चुकी है। तो गाइस आप देख सकते हो म्यूज़िक के साथ हमारी जो है रील्स वीडियो गैलरी में सेव हो चुकी है। तो इस तरीके से अगर आप भी इंस्टाग्राम से कोई भी रील्स वीडियो डाउनलोड कर रहे हो लेकिन आवाज़ नहीं आ रही है, तो इस तरीके से आप किसी भी रील को डाउनलोड करोगे तो विथ म्यूजिक जो है गैलरी में आपकी रील्स वीडियो सेव हो जाएगी। तो गाइस कुछ इस तरीके से आप जो इस प्रॉब्लम को ठीक कर सकते हो। तो गाइस कैसा लगा ये वीडियो हमें कमेंट करके ज़रूर बताओ। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर देना।